वैसे भी ये क्या करने वाले अरे हैं? आज दिवाली है ना, पटाखे लेने आए हैं। ओए यार यहाँ पे तो बहुत सारे पटाखे हैं। हाँ बता क्या लेना है, फुलझड़ी या अनार? ओए अनार बनार ले लूंगी, मैं ये आलू बम लूंगी। ओ पागल है क्या तू? अनार ले, आलू से डर जाएगी तू। तू मुझे ना पहचानता नहीं है, मैंने बड़ी वाली लड़ी भी लाई थी। भैया रॉकेट देना। पागल है क्या? रॉकेट क्यों लेनी है? फुलझड़ी ले, पहले उसे जलाएंगे ना रॉकेट। ये फुलझड़ी ना बच्चों वाला काम है, मैं माचिस से ही जला लेती हूँ। हाँ बताओ मैडम क्या क्या दे दूं? भैया एक बुलेट बम दे दो, एक आलू बम दे दो, एक अनार बम दे दो, एक सुतली बम दे दो। ठीक है जी। और भाई साहब आपको क्या दे दूं? भैया मुझे तो पेंसिल दे दो जिससे आगे आग लगती है। एक फुलझड़ी दे दो, एक वो पॉपअप दे दो और एक वो सांप वाला दे दो, सांप वाला। ठीक है जी। और कुछ? और वो लड़ी भी दे दो, और एक वो रॉकेट जिससे 10 पटाखे निकलते हो। लो तू बचा लेंगे, तू सारे बम लेगी। हाँ बहुत मजा आएगा।